Hello everyone, today we are here for the work of our Innova Krista. इसके जो राइट साइड का व्हील था इसमें से बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी, सब आवाज़ आ रही थी। तो जब शोरूम में गए तो शोरूम वालों ने कहा कि इसका शॉकअप बदलना पड़ेगा बिकॉज द बुश रिप्लेसमेंट नहीं होता है, बुश का रिप्लेसमेंट नहीं। 1000 रुपये लेबर तो मान लो कुछ 1700 रुपये में अपना काम हो जाएगा और अपनी आवाज़ बंद हो जाएगी। ये रहा अपना काम चल रहा है यहाँ पे। तो शॉकअप से उसको अलग कर रहे हैं और कुछ देर में जो आवाज़ है हमारा ख़त्म हो जाएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो ये रहा शॉकअप और ये है अंदर का बुश जो कट चुका है। देख रहे हो जैसे हालत है, ये बीच में होता है, उसकी हालत पूरी ख़राब हो चुकी है। दोनों साइड से वही हाल है। तो ये इसका ये जो अंदर का बुश है ये निकल जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ थोड़ी देर में। ये रहा अपना शॉकअप आ गया है बुश लगकर। ये पहले देखो कैसे कटा हुआ था और अब दोनों तरफ से लग चुका है। हार्ड है, हिल भी नहीं रहा है। पहले ये कट था वो यहाँ पर था, अब यहाँ पर आ गया है। तो अब बराबर तो उसको लगाते। ये रहा, फिटिंग चल रही है। इसको दो कैंची लगती है क्या? ये ऊपर वाली कैंची और नीचे वाली कैंची। ये ऊपर वाली कैंची क्या काम करती है? मीन्स ये पूरा ऊपर नीचे होता है तो उसके सस्पेंशन पे ज़्यादा ये नहीं होता है। ओके, तो बुश लग चुका है और फिटिंग चल रही है। क्या नाम है आपका? सॉरी, राहुल नाम है। क्या बात है, इनका भी नाम राहुल है, मेरा भी नाम राहुल है। क्या बात। तो राहुल जी फिटिंग कर रहे हैं अपने शॉकअप का। आई गेस अभी आवाज़ आना बंद हो जाए। तो ये दो कैंची होती है इसमें, एक नीचे वाली लोअर और एक अपर होती है। दोनों कैंची एक दूसरे शॉकअप को, बड़ी गाड़ी है इससे सपोर्टिंग के लिए दूसरी ऐसी लगती है इस पर। एक लिंकेज की फिटिंग चल रही है। अपनी गाड़ी